Hello student, today we see the PLC architecture next topic, that is C. This is the block diagram of PLC. In that we see this is the input, that is input devices. It is switches, push button, sensor, encoder, etc. Okay, these are the inputs that is given to the CPU. Okay, in that CPU there are parts, that is memory, that is data memory, program memory, and these will be operated by the processor. Okay, after that again CPU has an input, that is the programming device. Okay, programming devices, for example, that is handheld programmer or PC. Okay, then again the CPU again has a input, that is the power supply. Then this power supply is given to both, that is input and output. Okay, after that this CPU output is given to the output of PLC, and the output of PLC may be the contactors, relays, lamps, etc. Okay, this block diagram will be seen in detail one by one block description. Okay, again आपको जो है एग्जाम में आपको सेपरेट क्वेश्चंस भी आते हैं इसके ऊपर, सीपीयू के ऊपर सेपरेट आता है, या फिर इनपुट मॉड्यूल के ऊपर सेपरेट आता है, आउटपुट मॉड्यूल के ऊपर, पावर सप्लाई के ऊपर, या फिर प्रोग्रामिंग डिवाइसेस, या फिर जो मेमोरी है उसके ऊपर. ठीक है, तो ये जो है हम लोग ब्लॉक डिटेल्स में देखने वाले हैं, तो शॉर्ट नोट आती है 4 मार्क्स के लिए. Okay, so see the block diagram description. That is the PLC has a following basic section, already see in block diagram, that is the processor section, CPU, okay, input output modules, okay, power supply, memory section, and programming devices. Okay, so see different types of field input devices such as the sensors, switches, button are connected to the PLC through input module and in the सेम वे एज अ आउटपुट मॉड्यूल. ओके, इनपुट मॉड्यूल में हम लोग क्या क्या कनेक्ट करते हैं, सेंसर कनेक्ट कर सकते हैं, स्विचेस, बटन्स आर कनेक्टेड टू द पीएलसी थ्रू द इनपुट मॉड्यूल. ओके ओके, देन सी इन दिस वे द आउटपुट फील्ड डिवाइस सच एज रिले, कनेक्टर्स, लैम्प, पोर्टर्स एक्सेट्रा कनेक्ट टू द पीएलसी थ्रू आउटपुट मॉड्यूल. ओके, तो आउटपुट मॉड्यूल को क्या कनेक्ट रहता है, दैट इज रिले, कनेक्टर्स, लैम्प्स एंड मोटर्स एक्सेट्रा. ओके, आफ्टर दैट द प्रोसेसर सेक्शन. प्रोसेसर सेक्शन इज अ ब्रेन ऑफ पीएलसी विच कंसिस्ट ऑफ रोम, रैम एंड यूजर मेमोरी. ऑलरेडी सी इन ब्लॉक डायग्राम, जो प्रोसेसर है, सीपीयू है, उसके अंदर क्या क्या रहते हैं, रोम रहता है, रैम रहता है और यूजर मेमोरी रहती है, और इट इज अ ब्रेन ऑफ पीएलसी. ओके, आफ्टर दैट द पावर सप्लाई इज प्रोवाइडेड टू द प्रोसेसर. यस, पावर सप्लाई is provided to the processor unit, input and output module units. Most of the PLCs operates on 0 volt DC and 24 volt DC. okay, so most of the PLC jo hai 0 to 24 volt DC pe jo hai wo operates hoti hai, aur power supply hum log kisko isko dete hai, processor, that is CPU, input and output module. okay, next dekho HST, that is handheld terminals or personal computer, PC. okay, programming devices hai ye dono, are used for the loading the program into the program memory. हम लोग ये use करते हैं because आपको जो program है वो program memory में क्या करना पड़ता है, load करना पड़ता है with the help of this devices, that is handheld terminal or computer. okay, और edit भी कर सकते हैं and monitor the execution of program of the PLC. और हम लोग क्या कर सकते हैं, monitor भी कर सकते हैं, इसके वजह से जो भी program क्या हो रहा है, execute हो रहा है. After that, see, input module converts field signal into the logic level signal. Input module क्या करता है, it will convert in field signal into the logic level signal, which can be directly by the PLC processor. Okay, then after the reading input signal, processor execute the program which is loaded by the
यूजर्स. ओके, इनपुट मॉड्यूल क्या करता है, जो भी फील्ड सिग्नल है उसको लॉजिक लेवल सिग्नल में कन्वर्ट करता है विद द हेल्प ऑफ लॉजिक सॉल्वर. ओके, एंड विच कैन बी डायरेक्टली बाय द पीएलसी प्रोसेसर. और रीडिंग होने के बाद जो भी इनपुट सिग्नल है प्रोसेसर का, वो आफ्टर रीडिंग द इनपुट सिग्नल द प्रोसेसर एग्जीक्यूट द प्रोग्राम. प्रोसेसर क्या करेगा, जो भी प्रोग्राम है वो एग्जीक्यूट करेगा विच इज लोडेड बाय द यूजर, जो भी यूजर ने उसमें क्या किया है, लोड किया है. ओके, उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट देखो, प्रोसेसर, ओके सी द नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज प्रोसेसर स्कैन्स द यूजर प्रोग्राम. प्रोसेसर क्या करता है, जो भी यूजर प्रोग्राम है उसको स्कैन करेगा. उसके बाद में एंड डिपेंडिंग ऑन द लॉजिक ऑफ प्रोग्राम एज वेल एज द इनपुट सिग्नल कंडीशनिंग, पीएलसी जनरेट आउटपुट सिग्नल टू एक्टिवेट द डिफरेंट आउटपुट फील्ड डिवाइसेस. ओके, स्कैन करने के बाद जो प्रोसेसर है, जो यूजर प्रोग्राम हम लोगों ने लोड किया है, ओके, उसको स्कैन करेगा. और डिपेंडिंग ऑन द लॉजिक ऑफ द प्रोग्राम, जो भी प्रोग्राम का लॉजिक है और इनपुट सिग्नल कंडीशंस है पीएलसी क्या करेगा, आउटपुट जनरेट करेगा. ओके, जो भी हम लोगों ने क्या डिफरेंट आउटपुट जो लगाए हैं फील्ड को, आउटपुट फील्ड को, वो डिवाइसेस एक्टिव करने के लिए. ओके, सो दिस इज द ब्लॉक डायग्राम एक्सप्लेनेशन. आफ्टर दैट इन द नेक्स्ट लेक्चर और नेक्स्ट लेक्चर वी सी द डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द ब्लॉक डायग्राम ऑफ द पीएलसी और आर्किटेक्चर ऑफ द पीएलसी इन डिटेल. ओके, सो थैंक यू.